सो गाइज मैं अपना नया मॉडल लेके आया हूँ। आपको मैंने कही थी नेक्स्ट वीडियो में इसका साउंड टेस्ट कराऊंगा और आज मैं आपका साउंड टेस्ट कराने जा रहा हूँ। बजा भाई बजा। तो फिर मुझको सताओ, तो फिर मुझको रुलाओ। तो गाइज इस वीडियो में मैंने आपको साउंड टेस्ट कराया है। कैसा लगा साउंड कमेंट करके जरूर बताना। और नेक्स्ट वीडियो में बेस टेस्ट भी जरूर कराऊंगा और भी इसके हिडन फीचर्स मैं आपको बताने जा रहा हूँ नेक्स्ट वीडियोस में। तो तब तक के लिए फॉलो जल्दी से जल्द करिए।